हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज मैं बनाने वाली हूँ मोल्डेड क्ले से फ्रिज मैग्नेट। तो मैंने इक्वल अमाउंट में रेजिन और हार्डनर ले लिया। अब इन दोनों को मिक्स कर लिया। अब इसको मिक्स करने के बाद आप इससे चाहे जो भी शेप्स बना सकते हैं और कुछ देर रखने के बाद ये हार्ड हो जाएगा। तो मैंने यहाँ बना लिया एक बनाना लीफ और इस पर डिटेलिंग्स ऐड कर लिए ताकि ये और भी ज़्यादा रियल लगे। अब मैं इस पे बना रही हूँ एक डोसा और इसमें भी डिटेलिंग्स ऐड किए। इसी तरह बाकी शेप्स बनाए और पेंट कर लिए। तो देखिए बन चुका है मेरा साउथ इंडियन प्लेटर। और अब इसमें मैं और थोड़ा सा क्ले लगा रही हूँ ताकि मैं इस पे मैग्नेट को अटैच कर सकूँ। तो मैंने मैग्नेट अटैच कर लिया और ये रहा मेरा फ्रिज मैग्नेट। इसी तरह कुछ भी बना सकते हैं।